But a daughter is a daughter.
खेचियोपालरी लेक के बारे में पूरी जानकारी। इतिहास, हिस्ट्री। खेचियोपालरी लेक सिक्किम के सबसे पवित्र झीलों में से एक मानी जाती है। इसका इतिहास बहुत ही धार्मिक और रहस्यमय है। ये झील बौद्ध और हिंदू दोनों धर्मों के लिए पवित्र मानी जाती है। बौद्ध मान्यता के अनुसार ये झील देवी तारा के चरणों का प्रतीक है। कहा जाता है कि इस स्थान को प्राचीन समय में एक संत ने ध्यान करते हुए खोजा था। लोक कथा के अनुसार पहले यहाँ एक गांव था जो समय के साथ झील में बदल गया। ऐसी रोचक तथ्य, इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। इस झील को विश फुलफिलिंग लेक यानी मनोकामना पूरी करने वाली झील कहा जाता है। सबसे अनोखी बात, झील के ऊपर पत्ते नहीं टिकते। जैसे ही कोई पत्ता गिरता है, पक्षी तुरंत उसे हटा देते हैं। झील के किनारे कई छोटे छोटे मंदिर और प्रार्थना स्थल है। यहाँ हर साल धार्मिक अनुष्ठान और पूजा होती है, खासकर बौद्ध त्योहारों के दौरान। ये झील घने जंगलों से घिरी हुई है, जिससे इसका वातावरण बेहद शांत और आध्यात्मिक लगता है। कहाँ स्थित है? ये झील वेस्ट सिक्किम जिले में स्थित है। कहाँ स्थित है? यह झील वेस्ट सिक्किम जिले में स्थित है। नज़दीकी प्रमुख शहर पेलिंग लगभग 25 से 30 किलोमीटर दूर। कैसे पहुंचे? हाउ टू रीच? हवाई मार्ग बाय एयर। नज़दीकी एयरपोर्ट पक्योंग एयरपोर्ट लगभग 100-120 किलोमीटर। दूसरा विकल्प बैगडोगरा एयरपोर्ट। एयरपोर्ट से टैक्सी या कैब लेकर पेलिंग युक्सोम पहुंचा जा सकता है। रेल मार्ग बाय ट्रेन। नज़दीकी रेलवे स्टेशन न्यू जलपाईगुड़ी रेलवे स्टेशन। वहां से टैक्सी या बस से पेलिंग या गेजिंग तक जाएं। सड़क मार्ग बाय रोड। गैंगटॉक, पेलिंग और युक्सोम से सड़क मार्ग द्वारा आसानी से पहुंचा जा सकता है। पेलिंग से झील तक टैक्सी या जीप उपलब्ध रहती है। अंतिम कुछ दूरी पैदल वॉकिंग ट्रेल तय करनी होती है, जो काफ़ी सुंदर है। घूमने का सबसे अच्छा समय मार्च से जून, सुहावना मौसम। सितंबर से नवंबर, साफ आसमान। ध्यान रखने वाली बातें, झील को पवित्र माना जाता है, इसलिए साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें। प्लास्टिक या कचरा बिल्कुल ना फैलाएं। शांति बनाए रखें, यह ध्यान और पूजा का स्थान है।
कांचनजुंगा फॉल्स सिक्किम का एक बेहद खूबसूरत और शक्तिशाली जलप्रपात है। इसे देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। आइए इसे विस्तार से समझते हैं। इतिहास, हिस्ट्री। कांचनजुंगा फॉल्स का कोई बहुत पुराना लिखित ऐतिहासिक रिकॉर्ड नहीं मिलता, लेकिन ये स्थान स्थानीय लोगों के लिए लंबे समय से प्रसिद्ध रहा है। इसका नाम दुनिया की तीसरी सबसे ऊंची चोटी माउंट कांचनजुंगा के नाम पर रखा गया है। स्थानीय मान्यताओं के अनुसार ये झरना उसी पर्वत श्रृंखला से आने वाले ग्लेशियर के पानी से बनता है। पहले ये जगह ज्यादा प्रसिद्ध नहीं थी, लेकिन पर्यटन बढ़ने के साथ ये सिक्किम के मुख्य आकर्षणों में शामिल हो गई। रोचक तथ्य, इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। ये एक पेरेनियल वाटरफॉल है, यानी साल भर बहता रहता है। इसका पानी बेहद ठंडा और साफ होता है, क्योंकि ये ग्लेशियर से आता है। मानसून के समय इसकी धार बहुत तेज और विशाल हो जाती है। ये जगह फोटोग्राफी के लिए बहुत लोकप्रिय है। कई फिल्मों और ट्रैवल डॉक्यूमेंट्री में भी इसे दिखाया गया है। महत्वपूर्ण बिंदु, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। ऊंचाई से गिरता हुआ पानी बहुत तेज होता है। बुद्ध पार्क रवांगला, सिक्किम। पूरी जानकारी। बुद्ध पार्क रवांगला, जिसे तथागत साल भी कहा जाता है, सिक्किम के दक्षिण भाग में स्थित एक बेहद खूबसूरत और आध्यात्मिक पर्यटन स्थल है। ये जगह अपने विशाल बुद्ध प्रतिमा, शांत वातावरण और हिमालयी दृश्यों के लिए प्रसिद्ध है। इतिहास।
इस पार्क का निर्माण 2006 से 2013 के बीच किया गया था। विकिपीडिया इसे भगवान गौतम बुद्ध की 2550वीं जयंती के अवसर पर बनाया गया। सिक्किम टूरिज्म, यहां स्थापित 130 फीट ऊंची बुद्ध प्रतिमा मुख्य आकर्षण है। विकिपीडिया इस प्रतिमा का उद्घाटन 25 मार्च 2013 को दलाई लामा 14वें द्वारा किया गया। सिक्किम टूरिज्म, इसे सिक्किम सरकार और स्थानीय लोगों के सहयोग से बनाया गया ताकि धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा मिल सके। सिक्किम टूरिज्म मुख्य विशेषताएं: 130 फीट ऊंची बुद्ध प्रतिमा, तांबे से बनी और बहुत दूर से दिखाई देती है। पृष्ठभूमि में माउंट नारसिंग और हिमालय पर्वत का शानदार दृश्य। विकिपीडिया, चारों ओर सुंदर गार्डन, वॉकिंग पाथ और शांति भरा वातावरण। अंदर चोजो लेक झील भी स्थित है। सिक्किम टूरिज्म मेडिटेशन सेंटर, ध्यान केंद्र और म्यूजियम बुद्ध के जीवन की झलक। सिक्किम टूरिज्म, ये जगह बौद्ध तीर्थ स्थल का हिस्सा है। यहां से कंचनजंगा और अन्य हिमालयी चोटियों का दृश्य भी देखा जा सकता है। सिक्किम टूरिज्म रोचक तथ्य: तथागत शब्द का अर्थ होता है जो सत्य को प्राप्त कर चुका है। यह पार्क एक पुराने मठ के परिसर में बनाया गया है। विकिपीडिया, प्रतिमा को इस तरह बनाया गया है कि यह दूर दूर तक दिखाई देती है। यहाँ का वातावरण इतना शांत है कि इसे पीस डेस्टिनेशन भी कहा जाता है। कैसे पहुंचें? हवाई मार्ग। नजदीकी एयरपोर्ट बागडोगरा, लगभग 120 से 130 किलोमीटर दूर। namchi.nic.in, वहां से टैक्सी लेकर रवांगला पहुंचा जा सकता है। रेल मार्ग। नजदीकी रेलवे स्टेशन न्यू जलपाईगुड़ी, लगभग 120 किलोमीटर। namchi.nic.in, एनजेपी से टैक्सी या बस द्वारा रवांगला सड़क मार्ग। गंगटोक से दूरी लगभग 65 से 80 किलोमीटर। सिक्किम टूरिज्म, सिलीगुड़ी से दूरी लगभग 118 किलोमीटर। namchi.nic.in, बस, शेयर टैक्सी और प्राइवेट कैब आसानी से मिल जाती हैं। अंतिम दूरी, रवांगला बस स्टैंड से यह पार्क लगभग 1 किलोमीटर दूरी पर है। पैदल भी आसानी से पहुंचा जा सकता है। travel.in, घूमने का सही समय: अप्रैल से जून गर्मी, मौसम सुहावना। सितंबर से नवंबर शरद ऋतु, साफ आसमान और हिमालय का बेहतरीन दृश्य। टूर माई इंडिया, क्या देखें और करें? विशाल बुद्ध प्रतिमा के सामने ध्यान/शांति का अनुभव। पार्क में घूमना और फोटोग्राफी। म्यूजियम में बुद्ध के जीवन के बारे में जानना। आसपास के मठ जैसे रालांग मॉन्स्टरी देखना। हिमालयी दृश्यों का आनंद लेना। निष्कर्ष: बुद्ध पार्क रवांगला सिर्फ एक पर्यटन स्थल नहीं, बल्कि शांति, आध्यात्म और प्राकृतिक सुंदरता का अद्भुत संगम है। अगर आप सिक्किम जा रहे हैं, तो यह जगह जरूर आपके ट्रिप का सबसे यादगार हिस्सा बनेगी। अगर चाहें, तो मैं आपके लिए रवांगला का पूरा ट्रैवल प्लान 2 से 3 दिन का भी बना सकता हूं।